नमस्कार दोस्तों। भारत के पड़ोसी देश म्यांमार से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है। म्यांमार में 7.7 तीव्रता का एक तेज भूकंप आज सुबह 11:50 पे आया है। इस भूकंप का केंद्र म्यांमार के मांडले शहर में 10 किलोमीटर गहराई में बताया गया है। इस भूकंप का असर इतना तेज है जो आप मेरे पीछे देख सकते हो। इसमें कई मंदिर इमारतें जमींदोज हो चुकी है और इसका असर केवल म्यांमार में नहीं, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक तक इसका असर गया है और कई आसपास के देशों में भी इसका असर पड़ा है। तो ये एक बहुत बड़ी इस वक्त की एक ब्रेकिंग न्यूज़ है।